आज मुझे एक बहुत छोटा चिड़िया का बच्चा मिला। वह इतना छोटा था कि उसकी आंखें भी अभी तक नहीं खुली थीं। उसे देखकर मन बहुत दुखी हो गया। उसने अभी दुनिया को ठीक से देखा भी नहीं था, लेकिन उसकी ज़िंदगी यहीं ख़त्म हो गई। कभी कभी ज़िंदगी बहुत नाजुक होती है। कुछ जीव इस दुनिया में बहुत कम समय के लिए आते हैं, लेकिन हमें सोचने पर मजबूर कर जाते हैं। इस छोटे से बच्चे को देखकर बस यही महसूस हुआ कि हर ज़िंदगी की अपनी कीमत होती है।